Hi student, I am Sanskriti here to teach you the topic Life Processes, which is given in your NCERT book in 10th class, chapter number 6. So let us start. Before that, we should know that which topics to be covered here. So we will study what are life processes. Next, nutrition. Mode of nutrition, nutrition in plants, nutrition in amoeba, and nutrition in human beings. Next topic is respiration. Respiration in plant, respiration in human beings. Then transportation, transportation in plants, transportation in animal. And next is excretion. Excretion in plants and excretion in animals. So before we go to the next slide, what do we mean by life processes? So what does it mean? The processes which lead our life, or what are these processes? ठीक है, तो ये life processes हैं क्या, जो processes हमारे life को continue करते हैं, या फिर ये सारे processes क्या हैं? So let us have a look. Before that, let me ask you one thing. That in biology we are going to study all about life. Okay, तो हम लोग biology में क्या पढ़ते हैं, सब कुछ हम लोग किसके बारे में पढ़ते हैं, about life, life के बारे में पढ़ते हैं. तो how do we distinguish between the living organism and non-living organism? हम कैसे difference करेंगे living organism में और non-living organism में? ठीक है, so here we can see that I have divided it into the two parts. In the left side, left is dedicated for the living things and right side is dedicated for the non-living things. So here we can see that in the left side, what is in the left side, what is here? Left side is plant, man and dog. Okay, so these are living thing, whereas in the right side we say table, violin and fan. So these are non-living things. Okay, now how can we distinguish between the living and the non-living thing? Okay, now for example, we take a man with a violin. Then what are the signs which tell us that man is a living thing while the वॉयलिन इज द नॉन लिविंग थिंग? हम लोग एग्जाम्पल में लेते हैं एक मैन को किसके साथ, वॉयलिन के साथ. तो कैसे हम लोगों को पता चलेगा कि जो मैन है वो क्या है, लिविंग है, और जो वॉयलिन है वो नॉन लिविंग. ओके, सो वी कैन सी दैट मैन कैन मूव वन प्लेस टू अनदर. मैन जो है वो एक प्लेस से अनदर प्लेस जा सकता है. ओके, ऑल्सो ही कैन मूव हिज हैंड. क्या करता है वो, मूव कर सकता है अपने हैंड को. ओके, ही कैन रीड, ही कैन राइट एंड ही कैन डू मैनी थिंग्स. ओके, बट वॉट हैपन्स टू द वॉयलिन? वॉयलिन इज नॉट मूविंग एज इट इज ऑलवेज स्टेशनरी एट ए प्लेस. ओके, तो हम लोग देखें कि मैन जो है वो मूव करता है, ठीक है, और जो वॉयलिन है वो स्टेशनरी रहता है. बिकॉज वॉट हैपन दैट नॉन लिविंग थिंग्स कांट मूव विदाउट एनी एक्सटर्नल हेल्प. ठीक है, नॉन लिविंग थिंग्स को क्या है, एक्सटर्नल हेल्प विदाउट नहीं मूव कर सकते. ठीक है, सो द मूवमेंट इन द मोस्ट ऑफ द एनिमल आर फास्ट एंड कैन बी ऑब्जर्व इजिली, बट द मूवमेंट इन द प्लांट आर यूजली स्लो एंड ऑब्जर्व विद डिफिकल्टी. हम लोग प्लांट एनिमल्स में देखते हैं कि फ्रॉग जंप कर रहा है, बर्ड फ्लाई, बर्ड उड़ती है, या फिर एथलीट दौड़ते हैं, ये सारे क्या है, एग्जाम्पल है जो मैन का मूवमेंट है. तो हम लोग एनिमल्स में मूवमेंट बहुत जल्दी देखते हैं, ठीक है, जहाँ कि हम लोग प्लांट्स में ये मूवमेंट नहीं देखते हैं. ठीक है, so let us suppose that man is sleeping, then what the question will arise that still the man is living thing. जब अगर एक इंसान सो रहा होगा तो क्या वो तब भी लिविंग थिंग है? हाँ बिल्कुल है वो लिविंग थिंग. क्यों है वो लिविंग थिंग? बिकॉज वी आर सीइंग दैट व्हेन ए मैन स्लीप देन आल्सो ही इज ब्रीदिंग, वो सांस ले रहा है, एंड मेनी एक्टिविटीज आर गोइंग ऑन. ओके, सो वी कंसिडर इट एज ए लिविंग थिंग. ठीक है,
So what we see that as long as these processes are happening, we see that the living organism is actually living. So that how would you have seen that when a person died is what happens when a person is dead, he is no more breathing, right? क्या होता है कि जब person मर जाता है, एक आदमी अगर मर जाता है तो वो सांस नहीं लेता है, वो move नहीं करता है, and all the basic activities eventually stops not taking प्लेस. ठीक है, तो वो सारे जो प्रोसेसेस हैं वो स्टॉप हो जाते हैं और वो क्या करते हैं, वो नहीं होते. ठीक है, तो अब तो हम लोग देखते हैं तो सो बेड प्रोसेसेस बेसिक सर्टेन एक्टिविटीज और प्रोसेस आर इम्पॉर्टेंट फॉर मेंटेनिंग एंड सस्टेनिंग द लाइफ. ओके, सो इन दिस वी कंसिडर द मूवमेंट इन्वॉल्व इन द बॉडीज टेल अस द मैन इज अ लिविंग इन द वर्ल्ड इज इज नॉट लिविंग. हम किसको कंसिडर कर रहे हैं, मूवमेंट को हम लोग कंसिडर कर रहे हैं. ठीक है, तो मूवमेंट के बारे में हम लोग जानेंगे और डिटेल में कि वो क्या है. ठीक है, सो नो नाउ वॉट हैपन विथ द प्लांट, प्लांट क्या मूवमेंट. तो लाइक वाइज द एनिमल द प्लांट आर फिक्स्ड इन द सॉइल एट अ प्लेस, सो दे कांट मूव. ओके, सो दे कांट मूव. द प्लांट कैन ओनली मूव पार्ट्स ऑफ देयर बॉडी सच एज लीव फ्लावर्स सूट्स एंड रूट. प्लांट क्या है ना कि सिर्फ लीव्स या फ्लावर्स या सूट और रूट ही मूव करता है. जैसे कि एग्जाम्पल आप ले लीजिए सनफ्लावर प्लांट. ठीक है, तो उसमें क्या होता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल द सूट लीव्स एंड फ्लावर ऑफ द सन फ्लावर प्लांट मूव बाई बेंडिंग टुवर्ड द सन, सो फेस द सन लाइट. है ना, तो वो जो सनफ्लावर है वो क्या होता है, सनलाइट के टुवर्ड मूव कर जाता है. ठीक है, अब हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं एक प्लांट का, मीमोसा पूरी का, टच पी नॉट प्लांट. उसमें क्या होता है, जैसे ही हम लोग उस लीव्स को टच करेंगे तो वो जो लीव्स है वो क्या हो जाती है, कोलैप्स हो जाती है. ठीक है, सो दीज आर द मूवमेंट सोन बाय द लिविंग थिंग्स, बट नॉन लिविंग थिंग्स विच आर नॉट अलाइव कांट मूव बाई देमसेल्फ, वो खुद से मूव नहीं करते हैं. ठीक है, अब हम लोग आ जाते हैं नेक्स्ट पे, नेक्स्ट स्लाइड पे आइए. देखिए इंट्रोडक्शन, इन दिस वी विल सी what do we मीन बाई लाइफ. लाइफ का मतलब क्या, लाइफ का मतलब है जीवन. ठीक है, और प्रोसेसेस का क्या मतलब है, ए सीरीज ऑफ एक्शन. है ना, ए सीरीज ऑफ एक्शन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लाइफ को सस्टेन करने के लिए, मेंटेन करने के लिए. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, समथिंग इज लिविंग इज नॉट डेड. कुछ अगर लिविंग है तो वो मरा हुआ नहीं है. ठीक है, वो अलाइव है, और अलाइव का मतलब क्या होता है, हैविंग लाइफ, जिंदा या जीवित. ठीक है, तो जो चीज, जो भी चीज जो है वो अगर अलाइव है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, लिविंग थिंग्स कहते हैं. ओके, नाउ द बेसिक फंक्शंस परफॉर्म बाय द लिविंग ऑर्गेनिज्म टू मेंटेन देयर लाइफ ऑन दिस अर्थ आर कॉल्ड लाइफ प्रोसेसेस. ठीक है, तो जो बेसिक फंक्शन है, जो भी बेसिक फंक्शन है जो इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, क्या लिविंग ऑर्गेनिज्म को मेंटेन करने के लिए, सस्टेन करने के लिए, लाइफ को कंटिन्यू करने के लिए, बिकॉज एज लॉन्ग एज द प्रोसेस इज कंटिन्यूइंग द लाइफ विल रिमेन, एंड द डे द दीज एक्टिविटी विल स्टॉप द लिविंग थिंग विल डाई. ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, मेंटेनेंस ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म इज एसेंशियल इवन इफ दे आर मूविंग रेस्टिंग और इवन स्लीपिंग. और ये सारे प्रोसेसेस इंपॉर्टेंट है, इवन इफ अगर एक मैन मूव कर रहा है या फिर सो रहा है या फिर रेस्ट कर रहा है. ओके, नाउ देखते हैं हम लोग कि कौन कौन सा ऐसे लाइफ प्रोसेस जो इम्पॉर्टेंट है. तो सबसे पहले न्यूट्रिशन है, रेस्पिरेशन है, सर्कुलेशन है, एक्सक्रीशन है, ट्रांसपोर्टेशन है, मेनी मोर एक्टिविटीज. ठीक है, ये सारे एग्जांपल है किसके, एसेंशियल लाइफ प्रोसेसेस के, एसेंशियल लाइफ प्रोसेसेस के. ठीक है, सो फर्स्ट पॉइंट हम लोगों ने क्या देखा, ये सारे एग्जाम्पल है. तो फर्स्ट हम लोगों ने क्या देखा है कि न्यूट्रिशन. ठीक है, व्हाट डू वी मीन बाय नाउ न्यूट्रिशन. ओके, द प्रोसेस ऑफ न्यूट्रिशन इन्वॉल्व्स द टेकिंग ऑफ फूड इनसाइड द बॉडी एंड कन्वर्टिंग इट इनटू द स्मॉलर मॉलिक्यूल विच कैन बी एब्जॉर्ब बाय द बॉडी. तो न्यूट्रिशन वो प्रोसेस है जिसमें हम क्या करते हैं, खाना खाते हैं. ठीक है, और इसमें क्या होता है, न्यूट्रिशन के प्रोसेस से ये जो
जो हमारा जो फूड है वो स्मॉलर पार्टिकल्स में छोटे छोटे टुकड़ों में टूटता है ताकि हमारा बॉडी उसको एब्जॉर्ब कर सके. क्या हम लोग बिना खाने की जिंदा रह सकते हैं? लिविंग थिंग कैन सर्वाइव विदाउट फूड? नो, नहीं. क्यों? बिकॉज वी नीड फूड फॉर एनर्जी. और एनर्जी क्यों चाहिए? फॉर कंटिन्यूइंग द एक्टिविटीज. दीज एसेंशियल लाइफ प्रोसेस. हम लोग को एनर्जी चाहिए ताकि हम लोग लाइफ प्रोसेसेस कंटिन्यू कर पाए. ठीक है, अब नेक्स्ट यहाँ क्या है? यहाँ पे है नेक्स्ट रेस्पायरेशन. ठीक है, वॉट डू वी मीन बाई रेस्पायरेशन? तो रेस्पिरेशन में हम लोग आगे भी देखेंगे, बट यहाँ पे बस समझ लेते हैं किसको कहते हैं. सो रेस्पिरेशन इज द प्रोसेस विच रिलीज एनर्जी फ्रॉम द फूड एब्जॉर्ब बाई द बॉडी. तो रेस्पायरेशन वो प्रोसेस है, वो क्रिया है जिसमें कि क्या होता है, जो भी फूड जो है वो एब्जॉर्ब हुआ है उससे क्या होता है, एनर्जी रिलीज होता है. उसको हम लोग क्या बोलते हैं? रेस्पिरेशन बोलते हैं. यहाँ तक तो क्लियर होगा. नेक्स्ट वी कम टू द पार्ट. हम लोग एक एक करके सारे पार्ट को देखेंगे. न्यूट्रिशन को भी डिटेल में पढ़ेंगे, रेस्पिरेशन को भी डिटेल में पढ़ेंगे, और सर्कुलेशन और एक्सक्रीशन को भी डिटेल में पढ़ेंगे. ठीक है, अब नेक्स्ट हम लोग आते हैं क्या, सर्कुलेशन. सर्कुलेशन जो है वो हम लोग बहुत अच्छे से देखेंगे. हमारे बॉडी में जो सर्कुलेशन है वो ट्रांसपोर्टेशन है. ठीक है, मूवमेंट ऑफ वन सब्सटेंस और वन सब्सटेंस टू, या मूवमेंट ऑफ ऑक्सीजन फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, ये सब हम लोग डिटेल में देखेंगे. नेक्स्ट हम लोग आते हैं किस पे, एक्सक्रीशन पे. एक्सक्रीशन क्या? एक्सक्रीशन इज द प्रोसेसेस इन विच द वेस्ट मटेरियल प्रोड्यूस्ड इन द सेल्स ऑफ द बॉडी आर रिमूव्ड फ्रॉम द बॉडी. क्या होता है, जो भी वेस्ट सब्सटेंस प्रोड्यूस होता है हमारे बॉडी में, उसको हमारा बॉडी क्या करता है, रिमूव कर देता है, बाहर निकाल देता है हमारे बॉडी से. उसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्सक्रीशन कहते हैं. ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं अब क्या होता है. नेक्स्ट पॉइंट में क्या लिखा, इन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म ऑल दीज प्रोसेसेस आर कैरीड आउट बाई सिंगल सेल. ठीक है, तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में क्या होता है कि ये सारा प्रोसेसेस जो है वो एक सिंगल सेल्स में होगा, चाहे वो डाइजेशन है, चाहे वो रेस्पिरेशन, सर्कुलेशन, एक्सक्रीशन, वो सारा जो एक्टिविटीज, बेसिक एक्टिविटीज परफॉर्म बाय द सिंगल सेल, एक ही सेल्स पे होगा. जस्ट फॉर लाइक अमीबा, अमीबा में वो सारे प्रोसेसेस क्या होते हैं, एक सिंगल सेल ही कैरी करता है. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखें, इन मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म. ठीक है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में क्या होता है कि वेल डेवलप्ड सिस्टम आर प्रेजेंट टू कैरी आउट द प्रोसेसेस. तो हमारे पास क्या है, वेल डेवलप्ड प्रोसेस सिस्टम्स है हमारे पास. वेल डेवलप्ड सिस्टम्स का क्या मतलब है, एज वी हैव रेड इन द प्रीवियस क्लास कि क्या होता है, आवर वी आर मेड अप ऑफ द बेसिक यूनिट्स कॉल्ड सेल. हम लोग किससे बने हैं, सेल से. ठीक है, सेल से बने. ठीक है, और ये सेल क्या बनाता है, मिलके टिश्यू बनाता है ना. ओके, यही बनाता है टिश्यू. सो एंड द ग्रुप ऑफ टिश्यू जो है वो क्या करते हैं, ऑर्गेन, दे मेक द ऑर्गेन. और इससे क्या होता है, ऑर्गेन सिस्टम. ठीक है, तो हमारे पास जो है वो ये स्पेशलाइज्ड जो है कुछ ऑर्गेन है, हमारे पास क्या है, स्पेशलाइज्ड ऑर्गेन है. ठीक है, और ऑर्गेन सिस्टम से ऑर्गेनिज्म बनता है, हम लोग ये पढ़े. ठीक है, सेल से टिश्यू, टिश्यू मिलके ऑर्गेन, और ऑर्गेन ऑर्गेन सिस्टम, ऑर्गेन सिस्टम जो है वो क्या देता है, ऑर्गेनिज्म. ठीक है, तो ये हम लोग पढ़े. तो हमारे पास क्या है कि स्पेशलाइज्ड ऑर्गेन होता है फॉर परफॉर्मिंग रेस्पिरेशन और इधर सर्क्रीशन और सर्कुलेशन और ट्रांसपोर्टेशन. ठीक है, तो हम लोगों के पास एक वेल डेवलप्ड सिस्टम है. ठीक है, तो हम लोगों में डिफरेंट डिफरेंट जो ऑर्गेन है वो डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसेस कैरी करता है. ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़े, इस पर तो कोई डाउट नहीं होगा. ठीक है, नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं क्या, then what do we mean by life processes. अब life processes का क्या मतलब, जो हम लोगों का chapter है. तो हम लोग life के बारे में समझ गए, हम life किसको बोलते हैं, processes भी हम लोग समझ गए, but definition देख लेते हैं. वही है जो मैंने आपको last slide में पढ़ाया था, the basic functions performed by the living organisms to maintain their life on this earth are called life processes. ठीक है, क्या हुआ इसका मतलब, कि जो बेसिक फंक्शन है जो परफॉर्म होता है किसके द्वारा, लिविंग ऑर्गेनिज्म के द्वारा. क्यों होता है, मेंटेन देयर लाइफ, लाइफ को सस्टेन करने के लिए, लाइफ को कंटिन्यू करने के लिए. ठीक है, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, लाइफ प्रोसेसेस कहते हैं. ठीक है, ओके,
अब क्वेश्चन आता है कि व्हाट आर दीज प्रोसेसेस. तो हम लोग अभी देखे प्रोसेसेस क्या थे, बेसिक प्रोसेसेस हम लोग देखे, है ना. अब और हम लोग देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में, व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लिविंग थिंग्स. क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक है लिविंग, फीचर क्या है लिविंग थिंग्स का. ओके, फर्स्ट, लिविंग थिंग कैन मूव बाय देमसेल्फ. जैसे कि अभी हम लोगों ने देखा ना कि मैन और वोयलिन में हम लोग क्या देखे, मूवमेंट एक इंपॉर्टेंट क्रिटेरिया है. प्लांट भी शो करता है और एनिमल भी शो करता है. और हम लोग देखिए अभी मैन और वोयलिन में दैट मैन कैन मूव, सो मैन इज लिविंग थिंग एंड द वोयलिन कांट मूव बाय देयर ओन एज लॉन्ग एज दे आर स्टेशनरी. ठीक है, तो ये फर्स्ट है. ठीक है, सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक क्या है, लिविंग थिंग्स नीड फूड. ठीक है, हम लोगों को लिविंग थिंग को फूड चाहिए, एयर एंड वाटर. ठीक है, हम लोगों को खाना चाहिए, हवा चाहिए और पानी चाहिए. इवन इवन प्लांट ऑल्सो नीड एयर एंड वाटर. ओके, एंड फूड टू. तो लिविंग थिंग, अब हम लोग लिविंग थिंग्स को फूड क्यों चाहिए, फॉर एनर्जी. और एनर्जी से क्या होगा, फॉर वी नीड एनर्जी फॉर कंटिन्यूइंग द, फॉर मेंटेनिंग द, फॉर परफॉर्मिंग द लाइफ प्रोसेसेस. ठीक है, नेक्स्ट, लिविंग थिंग्स कैन ग्रो, ग्रो होता है. ठीक है, लुक इन ट्रीज. नेक्स्ट, लिविंग थिंग कैन रिस्पॉन्ड टू चेंजेस अराउंड देम. ठीक है, वो क्या होते हैं, सेंसिटिव, दे आर सेंसिटिव. लिविंग थिंग्स जो है वो जो भी चेंजेस होते हैं ना हमारे सराउंडिंग्स में, उसको हम लोग स्टिमुलाई कहते हैं. ठीक है, जो भी एक्सटर्नल हम चेंज देखते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, उसको रिस्पॉन्स करते हैं. कैसे रिस्पॉन्स करते हैं, अभी जैसे कि प्लांट का, प्लांट के बारे में हम लोगों ने देखा कि हम लोग क्या लेते हैं, मीमोसा प्रूडिका एक प्लांट, टच बी नॉट प्लांट. तो अगर हम लोग उसको टच करें तो उसका क्या हो जाएगा, लीफ कोलैप्स हो जाता है. अभी हम लोग ने मूवमेंट में एग्जाम्पल लिया था. तो ये क्या है, ये जो चेंजेस हो रहे हैं उस पर क्या किया, ये प्लांट रिस्पॉन्ड करता है. अब जैसे हम लोगों को ले लीजिए, अब हम लोग अगर कुछ गर्म अगर टच करते हैं, बहुत गर्म, तो हमारा जो हाथ है वो खुद ब खुद पीछे आ जाता है. सो वी रिस्पॉन्स टू द चेंजेस. ठीक है, जो भी चेंजेस है हम उसको रिस्पॉन्स करते हैं. सो एज वी आर लिविंग थिंग्स आर सेंसिटिव. ठीक है, नेक्स्ट क्या है, लिविंग थिंग्स कैन रिस्पायर. रेस्पिरेशन अभी हम लोग देखें इसको कहते हैं रेस्पिरेशन. लिविंग थिंग्स कैन एक्सक्रीट, जो हम लोग ने पिछले भी लास्ट स्लाइड में पढ़ा था. लिविंग थिंग्स कैन रिप्रोड्यूस, दे कैन हैव देयर यंग वंस. ठीक है, अब ये है एक कैरेक्टरिस्टिक कि लिविंग थिंग कैन रिप्रोड्यूस. अब रिप्रोड्यूस क्या मतलब हम समझते हैं, द प्रोसेस ऑफ रिप्रोडक्शन इन्वॉल्व द मेकिंग मोर ऑर्गेनिज्म फ्रॉम द एग्जिस्टिंग वंस सो दैट द ऑर्गेनिज्म कुड लिव ऑन दिस अर्थ फॉर एवर. ठीक है, ये जो प्रोसेस ऑफ रिप्रोडक्शन का वो क्या होता है कि ये रिप्रोडक्शन में जो है लिविंग थिंग्स वो अपनी जैसे ही एक यंग वंस प्रोड्यूस करते हैं. ठीक है, अब इसी को हम लोग कहते हैं रिप्रोडक्शन. ठीक है, नेक्स्ट वी कम टू द टॉपिक न्यूट्रिशन. ठीक है, वी आर एंडिंग हियर ओनली. ठीक है, ये हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे. सो थैंक यू. हमारा वीडियो पसंद आने पर हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें. बेल आइकन दबाने से आपको नए वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा. बेहतर अध्ययन के लिए इज़्ज़त का मोबाइल ऐप डाउनलोड करें. इज़्ज़त के साथ जुड़े रहने के लिए हमसे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी जुड़ें. हमारे वीडियोस आपको ऐसे ही मिलते रहेंगे. धन्यवाद.